Hello viewers, my name is Dr. Sarwar Chaudhry from Australian Polyclinic. I'm back again today. We're going to discuss about cough today. आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, उसकी मुख्तलिफ वजूहात रीजंस और उसके पोटेंशियल इन्वेस्टिगेशंस और मैनेजमेंट की। खांसी या कफ एक बहुत कॉमन अलामत है किसी भी लंग्स की बीमारी की। ये हमें खांसी वक्तन सेहत की हालत के अंदर भी आ सकती है, तो इसलिए हमें समझना ज़रूरी है कि खांसी क्या है और क्यों होती है। खांसी आने की वजह ये होती है कि अगर आपके एयरवेज या ट्यूब्स या लंग्स हसास हों या उनके अंदर कोई म्यूकस हो या कोई हम इरिटेंट इनहेल करें या कोई टॉक्सिक गैस इनहेल करें, तो वो हमारे सेंसिटिव एयरवेज सिग्नल सेंड करते हैं ब्रेन को। हमारे दिमाग के अंदर एक कफ सेंटर होता है जो कि उसको रेगुलेट करता है। जब ये सिग्नल ब्रेन में पहुंचता है तो हमारा ब्रेन उसको अनकॉन्शियसली एक कफ रिफ्लेक्स जनरेट करता है, जिसके अंदर हमारे डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और वो सडनली एक्सपेल एयर फ्रॉम आवर लंग्स। तो हम बहुत तेज़ी के साथ, ज़ोर के साथ हवा को बाहर निकालते हैं। मकसद इसका ये होता है कि अगर हमारे एयरवेज या सांस की नालियों में कोई बलगम है या कोई और इरिटेंट मौजूद है तो हम उसको बाहर निकाल दें और हम अपने एयरवेज को क्लीन रखें। अब अगर बात करें खांसी की बीमारी की हालत में, तो इसको हम 3 मुख्तलिफ किस्मों में तकसीम कर सकते हैं। सबसे कॉमन रीज़न जो खांसी की होती है वो एक्यूट कफ है, जिसका दौरानिया आमतौर पे 3 हफ्ते या इससे कम होता है। दूसरी किस्म जिसको हम सब एक्यूट या दरमियानी अरसे की कफ कह सकते हैं, इसका दौरानिया 3 हफ्ते से लेकर 8 हफ्ते तक होता है। और लंबी खांसी या पुरानी खांसी जिसको इंग्लिश में हम क्रॉनिक कॉफ कहते हैं, इसका दौरानिया 8 हफ्ते या 8 वीक से ज़्यादा होता है। अगर हम एक्यूट कफ की बात करें तो ऐसे जैसे मैंने पहले मेंशन किया कि ये सबसे कॉमन होती है। मोस्ट कॉमन रीज़न यही होती है कि हमें जब नज़ला ज़ुकाम, हेड कोल्ड, फ्लू लाइक इलनेस होती है तो उसकी वजह से हमें इरिटेशन होती है, हमारे बलगम होती है थ्रोट के अंदर और अपर लंग्स में, जिसकी वजह से हमें खांसी आती है। जो ये वाली इन्फेक्शन वायरसेस की वजह से भी हो सकती हैं, जो सबसे ज़्यादा रीज़न होती है, और कई दफ़ा ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकती हैं। ओकेजनली एक्यूट कफ हम देखते हैं कि ऐसे मरीज जिनमें कोई फेफड़ों की दायमी बीमारी है लेकिन वेल कंट्रोल्ड है, लेकिन अगर उसका दोबारा अटैक हो जाए तो उसमें भी एक्यूट कफ के साथ पेशेंट प्रेजेंट कर सकते हैं। दूसरी कैटेगरी की बात करें जिसको हम सब एक्यूट या दरमियाने अरसे की कफ कहते हैं, तो उसका सबसे कॉमन रीज़न जो होती है वो पोस्ट इन्फेक्शियस कफ होती है। तो जैसे मैंने ऊपर मेंशन किया कि एक्यूट कफ वायरसेस और बैक्टीरियल थ्रोट और चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से होती है। तो ऐसे पेशेंट जिसके अंदर इन्फेक्शन तो ख़त्म हो जाती है लेकिन आपके एयरवेज अभी भी हसास होते हैं, तो उस हसास एयरवेज की वजह से ऐसे पेशेंट को ज़्यादा खांसी आती है रूटीन की निस्बत, और स्पेशली अगर कोई और इरिटेंट हो जैसे ड्राई एयर हो, कोल्ड एयर हो, हॉट एयर हो या कोई और डस्ट हो, तो इन पेशेंट को ज़्यादा खांसी आती है। Another reason is pertussis और whooping cough, जिसको काली खांसी भी कहते हैं। ये relatively तो बहुत कम हो गई है, लेकिन still कुछ पेशेंट्स के अंदर जो इम्यूनाइज्ड नहीं हैं उनके अंदर ये खांसी के दौरान की शक्ल में आती है, जिसके बाद उल्टी का आ जाना एक मामूल की बात होती है। तो उसमें हमें whooping cough की इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। अगेन जो एस्थमा और COPD के पेशेंट जो रिलेटिवली कंट्रोल थे, अब रिसेंटली उनकी डिजीज वर्स होना शुरू हो जाती है, वो भी सब एक्यूट कफ के साथ प्रेजेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी जो है वो है क्रॉनिक कफ। क्रॉनिक कफ जो सबसे ज़्यादा रीज़न होती है किसी भी पल्मोनोलॉजिस्ट के पास मरीजों के आने की, तो इसकी वजूहात भी बहुत सारी होती हैं। जो सबसे कॉमन वजूहात में से एस्थमा टॉप पे आता है। एस्थमा एयरवे डिजीज़ है जिसके अंदर जो है स्मॉल एयरवेज के अंदर इन्फ्लेमेशन होती है, म्यूकस प्रोडक्शन होती है, स्पैज़म हो सकता है जिसकी वजह से खांसी होती है। पेशेंट्स इनको वीजिंग, ब्रेथलेसनेस और चेस्ट टाइटनेस की सिम्टम्स भी होती हैं। बहुत सारे ऐसे पेशेंट जिनको एस्थमा का प्रॉब्लम है उनको हे फीवर या एलर्जिक नोज और साइनस डिजीज़ भी होती है।
उनमें पोस्ट नेजल ड्रिप का इशू आता है जिसकी वजह से उनको खांसी बढ़ सकती है। दूसरी वजह कॉमन रीज़न जो है वो COPD है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। ये फेफड़ों का दायमी मर्ज सिगरेट नोशी की वजह से प्राइमरली होता है, लेकिन इसकी कुछ और वजूहात भी हो सकती हैं। ये आमतौर पर ऐसे पेशेंट्स रिलेटिवली ओल्डर एज ग्रुप में होते हैं एज कम्पेयर टू एस्थमा। इनके अंदर खांसी आती है, लेकिन जनरली दूस पीपल आर नॉट बॉदर्ड बाय देयर कॉफ। उनको थोड़ी बहुत बलगम भी डेली रूटीन में आती है। इनका सांस उम्र के साथ वक्त के साथ ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है और चेस्ट टाइटनेस का इशू भी आ सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो रिफ्लक्स, जो एसिड रिफ्लक्स है, आप खाना खाते हैं तो खाना कई दफ़ा मैदे से ऊपर को आ जाता है, एसोफेगस में आ जाता है। एसोफेगस जो फूड पाइप है इज ऑल्सो वेरी सेंसिटिव ऑर्गन। जब इसके अंदर एसिड आता है तो ये भी कफ रिफ्लक्स को इनिशिएट कर सकता है, जिससे खांसी आती है। ये कई दफ़ा इतना बुरा होता है कि ये आपके गले तक आ सकता है और कुछ एसिड या फूड में स्टफ जो है ना वो आपके थ्रोट के थ्रू होता हुआ लेरिंक्स या ट्रेकिया के अंदर भी जा सकता है, जिसको LPR कहते हैं। दैट कैन बी अनदर रीजन फॉर योर क्रॉनिक कॉफ। मैं दोबारा बात करना चाहूँगा पोस्ट नेजल ड्रिप या हे फीवर की, जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेमेशन होती है नोज़ के अंदर, साइनसेस के अंदर। ऐसे पेशेंट को बार बार छींकें आना, स्नीजिंग, इनकी नाक के अंदर और आंखों में इच होती है, खराश होती है, नाक ज़्यादा बहता है फ्रंट से भी और बैक से भी, जिसकी वजह से इनको खांसी होती है। ऐसे पेशेंट्स मोस्ट ऑफ द टाइम दे एलर्जिक टू डिफरेंट थिंग्स, जिसके अंदर डस्ट माइट हो सकता है, कॉकरोचेस प्रोटीन्स, बर्ड प्रोटीन्स हो सकती हैं। एक और चीज़ जो हमें ज़्यादा मिलती है इसमें वोकल कॉर्ड डिसफंक्शन है। इट्स अ टाइप ऑफ अपर एयरवे कफ सिंड्रोम, जिसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे डिटेल में। लेकिन इसके अंदर आपके जो वोकल कॉर्ड होते हैं वॉइस बॉक्स के अंदर, उनके अंदर स्पैज़म आ जाता है, जिसकी वजह से आपको लगता है कि आपके गले के अंदर कोई चीज़ फंसी हुई है, हालांकि वहाँ पे कुछ भी नहीं होता। आप बार बार खांसी करते हैं ताकि उस प्रिज्यूम्ड म्यूकस को रिलीज़ कर सकें। इसमें आपकी आवाज़ भी वक्तन फ़वक्तन बैठ जाती है और कई दफ़ा वीजिंग भी होती है। लेकिन ऐसे मरीज़ को आमतौर पर जब वो सो जाते हैं तो कोई अलामत नहीं होती बानिस्बत ऐसे एस्थमेटिक पेशेंट के, जिनको रात में भी खांसी हो सकती है। इसके बाद कुछ और रेयर कॉजेज हैं, जिसके अंदर ब्रोंकिएक्टिसिस है, जिसमें एबनॉर्मल डायलेटेड इन्फ्लेम्ड एयरवेज होते हैं, जिसमें म्यूकस ज़्यादा बनती है। एस्थमा की अलामात भी इसके साथ हो सकती हैं। लंग कैंसर और या फेफड़ों की कैंसर एक और वजूहत हो सकती है, जिसके अंदर पेशेंट को परसिस्टेंट वीजिंग हो सकती है, खांसी आती है और खांसी के साथ इनको खून भी आ सकता है। लास्ट में मैं बात करना चाहूँगा कुछ मेडिसिन होती हैं जिनकी वजह से खांसी ज़्यादा आती है। मोस्ट कॉमन रीज़न होती है ब्लड प्रेशर टैबलेट की, जिसको हम ACE इनहिबिटर्स कहते हैं, जिसकी कॉमन एग्जांपल्स हैं प्रिंडोप्रिल, लाइसिनोप्रिल। तो ये खांसी कर सकती हैं और ये खांसी कुछ दिनों से लेकर कुछ हफ्तों के बाद, कई दफ़ा महीनों के बाद भी शुरू हो सकती है। इट्स वेरी ड्राई कफ और जनरली विद इन फ्यू वीक्स ये ख़त्म हो जाती है जब हम मेडिसिन को छोड़ें। तो ये इसके अलावा और भी कुछ वजूहात हैं। हमारा एज ए पल्मोनोलॉजिस्ट काम ये होता है कि पेशेंट की सिम्टम्स को एनालाइज करके उसके प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करें, ताकि हम उसके क्रॉनिक कफ को एस्टेब्लिश कर सकें और उसको ट्रीटमेंट दे सकें। इसकी एक और वजह भी होती है कि ना कि सिर्फ अलामात का इलाज हम चाहते हैं, बल्कि हम चाहते हैं कि आपके जो फेफड़ों की हेल्थ है, लंग हेल्थ, उसको हम अच्छे तरीके से मेंटेन कर सकें, सो दैट यू कैन एंजॉय कंफर्टेबल ब्रीदिंग एट द एंड ऑफ योर लाइफ। तो अगर आपको कोई ऐसी मसाइल का सामना है जिनके अंदर कफ है या कोई और लंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो यू कैन कॉन्टेक्ट आवर ऑफिस एंड वी आर हैप्पी टू सी यू एंड टेक योर हिस्ट्री इन डिटेल and run a diagnostic test and formulate a plan. And thank you very much for watching our video. Please subscribe to our channel and stay tuned. Allah Hafiz.